हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं सूर्य भाई और यह वीडियो आप सूर्य सपोर्ट चैनल पे देख रहे हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं साइलेंट मोड के बारे में। यदि आप साइलेंट मोड लग गया होगा तो आपके मोबाइल में बिल्कुल सा आवाज़ नहीं आता होगा। कोई भी आप इससे पर आपका कॉल आता होगा तो कॉल आते वक्त आपका आवाज़ बिल्कुल सा सुनाई नहीं देता। तो इसके बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक बना रहिएगा। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। यदि वीडियो को स्किप करते हैं तो इस सेटिंग को समझ नहीं पाइएगा एंड इसको ठीक नहीं कर पाइएगा। तो मैं ऐसा करता हूँ, वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देख लेना है सेटिंग का ऑप्शन। सेटिंग कहाँ पे आपका सेटिंग खोज लेना है। सेटिंग खोजने के बाद सेटिंग को ओपन कर लेना है आपको। ठीक है, मैं सेटिंग को ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद आपको नीचे आना है। ठीक है, नीचे आ जाएंगे, आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन। ठीक है, आपको इसमें चलाना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। इस पर आ जाने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, इसको ओपन कर लेंगे हम। ओपन कर लेने के बाद आपको नीचे चले आना है। ठीक है, मैं नीचे चले आ रहा हूँ। नीचे आ जाने के बाद देखिए आपका ये वाला ऑप्शन है ना, ये वाला, ये साइलेंट मोड, ये आप में ऑन हो गया, तो इसलिए आपका जो कॉलिंग थे, कॉल आते वक्त आपको जो आवाज़ है बिल्कुल सब सुनाई नहीं देता होगा। तो इसको आपको ऑफ कर लेना है। इसको मैं ऑफ कर लिया हूँ। ऑफ कर लेने के बाद जो आपका जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो मैं आशा करता हूँ वीडियो को आप अच्छे से समझ गए होंगे। यदि वीडियो आपका अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि और चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।